6 बच्चों की किडनी फेल होने से जान चली गई। छिंदवाड़ा जिले के परासी क्षेत्र में रहस्यमय मौतों का सिलसिला अभी भी जारी है। जांच रिपोर्ट आईसीएमआर और नागपुर के संस्थानों को भी भेजा गया है। कल कलेक्टर जिला छिंदवाड़ा ने 2 साइरप पे बैन किया है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में 15 दिन के अंदर 6 बच्चों की किडनी फेल होने से जान चली गई। अगर प्रशासन पहले ही जाग जाता तो शायद 6 मासूम आज जिंदा होते। पहला केस 24 अगस्त को सामने आया। पहली मौत 7 सितंबर को होती है, लेकिन कार्रवाई हुई कब? तब जब एक एक कर 6 मासूम बच्चों ने दम तोड़ दिया। सवाल यह है कि इन बच्चों की मौत का जिम्मेदार कौन? जांच में सामने आया कि 2 कंपनियों का कफ सिरप 80% बच्चों में कॉमन था और इन दोनों कफ सिरप में मिला जहर डायथिलीन ग्लाइकॉल ने बच्चों की जान ले ली। डॉक्टरों ने साफ कहा बच्चों की किडनी अचानक क्यों फेल हो रही है, इसकी वजह यही दूषित सिरप है। तो सिरप की जांच और बिक्री पर रोक उसी समय क्यों नहीं लगी? 6 मासूमों के मरने का इंतजार क्यों किया गया? आज छिंदवाड़ा के अस्पताल में 5 से ज्यादा बच्चे जिंदगी और मौत से जूझ रहे हैं। कुछ और नागपुर रेफर कर दिया गया है, जहां उनकी हालत गंभीर है। माओ की आंख से आंसू नहीं रुक रहे हैं, पिता अस्पताल के चक्कर काट रहे हैं और प्रशासन कह रहा है जांच चल रही है। क्या 6 बच्चों की जान जाने के बाद ये जवाब काफी है? छिंदवाड़ा जिले के परासी क्षेत्र में रहस्यमय मौतों का सिलसिला अभी भी जारी है। 6 मासूम बच्चों की मौत हो चुकी है और 6 बच्चे जो नागपुर में जिंदगी और मौत के बीच लड़ रहे हैं। बताया जा रहा है कि इनकी किडनी फेल होने से इनकी मौत हुई है। कल कलेक्टर जिला छिंदवाड़ा ने 2 साइरप पे बैन किया है कि 2 साइरप जो है उनके पीने से इन बच्चों की मौत हुई है। कलेक्टर ने अब जाकर कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रो डीएस की बिक्री पर रोक लगाई है। आईसीएमआर और पुणे की लैब जांच कर रही है, लेकिन अब सवाल उठ रहे हैं क्या ये दवा सिर्फ छिंदवाड़ा में बेची जा रही थी या पूरे मध्य प्रदेश में? और अगर पूरे मध्य प्रदेश में तो भोपाल और बाकी जिलों में कितने बच्चों पर खतरा मंडरा रहा है? छिंदवाड़ा की घटना के बाद राजधानी भोपाल में भी हड़कंप मचा है। माता पिता दवाओं को लेकर डरे हुए हैं और अगर दवाओं से ही बच्चों की मौत होने लगेगी तो दवाओं पर भरोसा कैसे होगा? और ये भरोसा टूटा किससे? सिस्टम से। सवाल ये भी है कि दवाओं की जांच और मॉनिटरिंग का जिम्मा आखिर किसका है? इसकी जांच रिपोर्ट आईसीएमआर और नागपुर के संस्थानों को भी भेजा गया है। आज क्या रिपोर्ट फाइनल आई है अभी इसकी जानकारी नहीं, लेकिन अभी तक उसी का इंतजार हो रहा है कि बीमारी का क्या कारण है कि 6 बच्चों की किडनी फेलियर में मृत्यु हुई। उनको बुखार आई थी। बुखार आने के बाद जब उनको वहाँ एडमिट किया गया तो किडनी से संबंधित परेशानी आई। छिंदवाड़ा में 6 मासूम चले गए और अब बाकी प्रभावित बच्चे जिंदगी और मौत के बीच की लड़ाई लड़ रहे हैं। अगर शुरुआत में ही सख्ती होती तो शायद आज तस्वीर अलग होती। अब जिम्मेदारी तय होनी चाहिए, ये मौत किसकी वजह और किसकी लापरवाही से हुई? क्या सिर्फ कंपनियों पर कार्रवाई होगी या अफसरों की कुर्सियां भी हिलेगी? क्योंकि ये सिर्फ 6 बच्चों की मौत नहीं, ये सवाल है पूरे सिस्टम की संवेदनशीलता पर। आपकी राय में जिम्मेदार कौन है, दवा कंपनी या लापरवाह अधिकारी? कमेंट में जरूर बताइए।